लीक। तुम्हार अम्मा उनको बोल रही है कि फ्रिज ठंडा नहीं कर रहा। बोल देगा। आप रात को आके फ्रिज का दरवाजा खोल के एसी का मजा ले रही ना। घर में एसी रहते हुए भी फ्रिज का सामने नहीं क्या था। आप रोज आ रहे हो, फ्रिज का दरवाजा खोल रहे हो, सामने खड़े खैनी बना रहे हो, तो कहाँ से हम ठंडा करेंगे? हमरा भी तो कुछ मजबूरी है ना। अरे नहीं रे भाई, ऐसा ना करना रे। देखो इतना गर्मी है कि हमको गमछा ओढ़ कर रहना पड़ रहा। तो कभी कदार तुम्हारा पास आ जाते हैं, दरवाजा खोल के हवा खा लेते हैं। कभी कभी कदार। कदार। सच्ची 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 बोलो बोलो मालिक, मालिक, तुम तुम रोज रोज रात रात को को आते आते हो हो, फ्रिज फ्रिज का का दरवाजा दरवाजा खोल के खोल के हवा हवा खाते हो। खाते हो। अगर अगर आज आज रात रात से से तुम तुम फ्रिज फ्रिज का का दरवाजा दरवाजा खोल खोल के के हवा हवा खाए खाए, तो तो बोल बोल देंगे देंगे तुम तुम अम्मा को अम्मा को हम हम काहे काहे ठंडा ठंडा नहीं नहीं दे दे पा पा रहे रहे ज़्यादा। ज्यादा।